गुड मॉर्निंग यूकेजी क्लास। आज आपका सब्जेक्ट है इंग्लिश और आज है 1 फरवरी 2021। आपको डेट डालनी है, क्लास डालनी है, सब्जेक्ट डालनी है, फिर आपको आज आपका ये काम आपको करना है। तो आज आप पढ़ेंगे इंग्लिश में साउंड ऑफ यू। यू की साउंड पढ़ेंगे जिसमें यू आता है। तो जैसे ये CUP क्या हो गया? कप। SUN सन। RUN रन। JUG जग। MUG मग। आ रही है ना साउंड, आ रही है, यू का यूज हो रहा है इसमें। तो आपको CUP कप जैसे लिखा है तो CUP कप यहां पे भी लिखना है, CUP कप यहां पे भी लिखना है और यहां पे भी लिखना है। सारे ये चीजें आपको 3-3 बार लिखनी है अपनी कॉपी में, ठीक है। फिर आपको लिखनी है बेटा छोटी ABCD Z तक लिखनी है आपको छोटे लेटर्स में। कैसे आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी छोटी ABCD, ठीक है। तो ये ABCDEFG एंड सो ऑन। तो ये छोटी ABCD आपको लिखनी है। और ये फिल इन द ब्लैंक्स जो है ये छोटी ABCD के हैं। जो फिल इन द ब्लैंक्स का मतलब खाली जगह भरनी है आपको। ये जो स्लैश भरा हुआ है, स्लैश लगा हुआ है, ये आपको भरनी है। तो A फिर स्लैश लगा हुआ है CA, तो यहां पे क्या आ जाएगा मैं आपको भर के बता देता हूं, BABC। फिर आप यहां पे क्या भरेंगे? D, क्योंकि आपको पता है C के बाद क्या आता है? D है ना, यहां से मदद ले लेनी है आपको। D आता है तो यहां आप D भरेंगे। तो ये खाली जगहें आपको भरनी है, ठीक है। आज आपका यही काम रहेगा बेटा। मिलता हूं आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। थैंक यू।